2024 में लॉन्च होने वाली 3 ऐसी सुपर बाइक जिनका आप सभी बेसब्री से इंतजार कर रहे हो, और नंबर 3 वाली बाइक को गलती से भी मिस मत करना, क्योंकि वो तो आपकी भी ड्रीम बाइक है। नंबर 1 पर आती है यामा MT-09, जिसका प्राइस होने वाला है 11 से 12 लाख रुपए। नंबर 2 पर आती है KTM Duke 890, जो कुछ गिनी चुनी कंट्री में लॉन्च हो चुकी है एंड इसका प्राइस हमारे इंडिया में रहेगा 11 लाख रुपए। नंबर 3 पर आती है KTM 1290 सुपर ड्यूक, जो 2023 में कभी भी लॉन्च हो सकती है।